तो हे गाइस, माय नेम इज नमन पालीवाल और आज हमारे रेजोनेंस बिल्डिंग में यहाँ पर आज जेई मेंस 2022 का रिजल्ट्स आए, फाइनल रिजल्ट्स आ चुके हैं और विक्ट्री सेलिब्रेशन हो रहा है। तो आओ आपको दिखाते हैं और हमारे रेस्पेक्टेड वर्मा सर के साथ भी मिलेंगे, उनका भी इंटरव्यू लेंगे। आ जाओ मेरे साथ। थर्टी 37th रैंक है और एक हर्षित जैन है, उसकी 87th रैंक है। और हालांकि अभी बच्चे काफ़ी सेलिब्रेट भी कर रहे हैं, खुशियाँ भी मना रहे हैं। मैंने बच्चों को यही मैसेज कम्युनिकेट किया है कि जेई मेन की रैंक और एडवांस की रैंक, जो जेई एडवांस होता है, इन दोनों की रैंक्स में से कोई कनेक्शन नहीं होता है। जेई मेन में जिन बच्चों की रैंक पीछे आती है उनकी एडवांस में रैंक बहुत इम्प्रूव भी हो सकती है, जिनकी आगे आई है पीछे भी हो सकती है। तो जेई मेन और जेई मेन के रिजल्ट से बहुत ज़्यादा अनुमान एडवांस के रैंक के लिए नहीं लगाया जा सकता है। इसलिए बच्चों को, चाहे वो बच्चे अब ये रेजोनेंस के पढ़ने वाले हों, चाहे दूसरे संस्थान के बच्चे हों, सभी बच्चों के लिए मैं ये बात कहना चाहूँगा कि जेई मेन एक इंडिकेटर है और जेई मेन से एडवांस के बारे में बहुत ज़्यादा कनेक्ट नहीं करें, अपने एडवांस की तैयारी पे फोकस करें। जिन बच्चों की जेई मेन में मान लो कम रैंक आई है तो उनको बिल्कुल दुख मनाने की ज़रूरत नहीं है ना। एडवांस की वैसे रेजोनेंस का जो सिस्टम है वो बच्चों को एडवांस के लिए तैयार करने के हिसाब से ज़्यादा उस हिसाब से रहता है। तो बच्चे, लेकिन इन जनरल भी ये बात है कि पास्ट में ऐसे कितने सारे एग्जाम्पल दिए जा सकते हैं जिसमें अगर आप देखोगे तो जेई मेन और एडवांस में रैंक सब उलट पुलट हो जाती है। ऐसे ही एक बच्चे की AIR 1 थी जेई एडवांस में, हमारे यहाँ का नहीं, किसी और संस्थान का है, तो उसकी जेई मेन में 700 रैंक थी। तो बच्चों के लिए एक एग्जाम्पल है कि भाई जेई मेन की रैंक और एडवांस की रैंक को कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो ओवरऑल टोटल सिलेक्शंस तो हम लोग अभी देख रहे हैं। रेजोनेंस ने पिछले कई सालों में कई बार 4 बार हाईएस्ट नंबर ऑफ सिलेक्शंस भी दिए हैं। अभी कोविड की वजह से थोड़ा बहुत डिस्टर्ब हो गया था, हम वापस से अपनी पेस को पकड़ने के लिए अपने काम पे लगे हुए हैं। थैंक यू।